क्या आप भी अपने वीडियोस के लिए साउंड इफेक्ट्स ढूंढ रहे हैं? तो ये वेबसाइट आपकी बहुत हेल्प करेगा। यहाँ पे आपको हजारों प्लस साउंड इफेक्ट्स एंड मेमेस साउंड मिलेगा और सबको डाउनलोड कर सकते हो फ्री में। इस वेबसाइट का नाम है माई इंस्टेंस। क्रोम ब्राउजर पर जाके सर्च करिए, आपको ये वेबसाइट मिल जाएगा। सर्च करने के बाद फर्स्ट वेबसाइट को ओपन करिएगा। यहाँ पे आपको हर साउंड का एक एक बटन मिलता है। हर एक बटन में अलग अलग साउंड इफेक्ट है। फॉर एग्जाम्पल, आप किसी भी बटन पर टैप करेंगे, उसके नीचे साउंड इफेक्ट का नाम भी दिया हुआ है। नीचे आप जितना स्क्रॉल करेंगे आपको साउंड इफेक्ट्स और भी मिलेगा। इनमें से आपको जिसको भी डाउनलोड करना है उसके नाम पर आपको क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा। डाउनलोड MP3 पर क्लिक करेंगे, ये डाउनलोड हो जाएगा। दोस्तों, आप यहाँ पे इन मेमे साउंड इफेक्ट्स को यूज करिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए एंड आगे भी ऐसे ही टिप्स एंड ट्रिक्स के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें।